ये है बच्चों कैंडी। कैंडी को हिंदी में कैंडी कहते हैं। कैंडी दुनिया की सबसे लोकप्रिय मिठाइयों में से एक है। ये है बच्चों टॉफी। टॉफी को हिंदी में टॉफी कहते हैं। टॉफी चीनी और मक्खन से बनाई जाती है। ये है बच्चों लॉलीपॉप। लॉलीपॉप को हिंदी में लॉलीपॉप कहते हैं। इसे एक स्टिक पर लगाकर खाया जाता है। ये है बच्चों इक्लेयर। इक्लेयर को हिंदी में इक्लेयर कहते हैं। इसके अंदर चॉकलेट या कैरेमल भरा होता है। ये है बच्चों चॉकलेट टॉफी। चॉकलेट टॉफी को हिंदी में चॉकलेट टॉफी कहते हैं। ये बच्चों की पसंदीदा टॉफी है। ये है बच्चों कैरेमल कैंडी। कैरेमल कैंडी को हिंदी में कैरेमल कैंडी कहते हैं। इसका स्वाद मीठा और मुलायम होता है। ये है बच्चों मिल्क टॉफी। मिल्क टॉफी को हिंदी में मिल्क टॉफी कहते हैं। इसे दूध से बनाया जाता है। यह है बच्चों फ्रूट कैंडी। फ्रूट कैंडी को हिंदी में फ्रूट कैंडी कहते हैं। इसमें फलों का स्वाद होता है। यह है बच्चों मिंट कैंडी। मिंट कैंडी को हिंदी में पुदीना कैंडी कहते हैं। यह सांस को ताज़ा रखने में मदद करती है। यह है बच्चों जेली कैंडी। जेली कैंडी को हिंदी में जेली कैंडी कहते हैं। यह नरम और स्वादिष्ट होती है। यह है बच्चों हार्ड कैंडी। हार्ड कैंडी को हिंदी में हार्ड कैंडी कहते हैं। इसे धीरे धीरे चूस कर खाया जाता है। यह है बच्चों बटर टॉफी। बटर टॉफी को हिंदी में बटर टॉफी कहते हैं। इसमें मक्खन का स्वाद होता है। यह है बच्चों कोकोनट टॉफी। कोकोनट टॉफी को हिंदी में नारियल टॉफी कहते हैं। यह नारियल से बनाई जाती है। यह है बच्चों ऑरेंज कैंडी। ऑरेंज कैंडी को हिंदी में संतरा कैंडी कहते हैं। इसका स्वाद संतरे जैसा होता है। यह है बच्चों स्ट्रॉबेरी कैंडी। स्ट्रॉबेरी कैंडी को हिंदी में स्ट्रॉबेरी कैंडी कहते हैं। इसका रंग लाल या गुलाबी होता है। यह है बच्चों मैंगो कैंडी। मैंगो कैंडी को हिंदी में आम कैंडी कहते हैं। इसका स्वाद मीठे आम जैसा होता है। यह है बच्चों कॉफी कैंडी। कॉफी कैंडी को हिंदी में कॉफी कैंडी कहते हैं। इसमें कॉफी का स्वाद होता है। यह है बच्चों पीनट टॉफी। पीनट टॉफी को हिंदी में मूंगफली टॉफी कहते हैं। इसमें मूंगफली होने से ऊर्जा मिलती है। यह है बच्चों गमी कैंडी। गमी कैंडी को हिंदी में गमी कैंडी कहते हैं। यह अलग अलग आकारों में मिलती है। यह है बच्चों च्यूइंग कैंडी। च्यूइंग कैंडी को हिंदी में चबाने वाली कैंडी कहते हैं। इसे लंबे समय तक चबाया जा सकता है। तो बच्चों इस 20 टॉफियों में आप कौन सा पसंद करते हैं कमेंट में बताएं।